दोस्तों, आपके लिए आज नई वीडियो लेके आए हैं यूट्यूब चैनल पे। हम ये 100 ml का सिरप है, स्टोरेक्स इसका नाम है। ये खांसी के लिए है। सूखी खांसी या बलगम किसी तरह की खांसी हो तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही शानदार है। इसको आप खाना खाने के बाद में 2 चम्मच सुबह शाम लो खाना खाने में। और इसका 100 ml इसका प्राइस रेट है 118 रुपये के। आपको कहीं से भी किसी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा।